A very good morning, I'm Jane, to my dear students. Today, as you all know that we have completed measurement chapter, you have given the test also. So today is time for your geometry, your new chapter, right? For geometry, you have to make interleaf copy, as I have already informed you, like science and social copy, the copy which you use for science and social, that copy you can make for geometry also, okay? So now, all of you make that copy and do the work neatly in that. Alright, so today we are going to study about the basic geometry. Okay, what are the simple basic geometry shapes and point, line, segment, all these topics we are going to cover today. So let's start the class. Okay. Alright. So now you can see that today we are going to start the geometry chapter. You can see this. So whenever you will make a new copy notebook, just write down geometry copy. ठीक है, वो आपकी कौन सी कॉपी होगी? ज्योमेट्री कॉपी, या आप लिख सकते हो ज्योमेट्री मैथ्स नोटबुक, राइट? सो उसके अलावा आपको, यू हैव टू मेक वन मोर थिंग दैट टेक ज्योमेट्री बॉक्स. ओके, यू नीड ज्योमेट्री बॉक्स, यू नीड साइंस कॉपी फॉर ज्योमेट्री, एंड शार्प पेंसिल, इरेजर, ऑल दीज थिंग्स विल बी रिक्वायर्ड फॉर ज्योमेट्री, राइट? यू नीड प्रोटेक्टर एंड कंपास बेसिकली. If you don't want to purchase the whole geometry box, you can only take the protractor and compass, because we have to make circle, we have to make angle. So for that, you need that. Okay. But today, you only need pencil and scale for the drawings. Alright. So let's start. First, understand the things. Ki kya kya cheeze aaj aapko padhni hai. Alright. So let's start. The first and the most important thing is point. Now, what is point? What is point? Point kya hota hai? Right? You have to understand what is point. But before that, let's discuss about the things which is very important. Ki point hota kya hai? Point is basically a small dot. Point is basically a small dot. Clear? So let's come to the PPT once again. Okay, so first topic is point. Now you can see this small dot. Ye jo dot hai, it is called what? Ye hota hai, this is a point, or we call it a dot also. Aur kya bolte hum isko? Dot bhi bolte hai, right? This is what? Point, and we call it dot also. ठीक है, एक simple सा, like this, if I have put this, so these are what? Point. Clear? This is point. Now see, now अब हम लोग क्या करते हैं, किसी भी point को जैसे ऐसे ऐसे लगाते हैं तो ये तो बहुत सारे dot हो गए, अब हमें इन्हें name देना है. We have to give the names, and for giving the names, what we use? We use capital letter. We use capital letter. Like you can see, this point, is point ka naam kya hai? B. Is point ka naam kya hai? C. If you will not name, then what's the use? ठीक है, ये क्या है? ये सिर्फ एक dot दिख रहा है. अगर हम इसको नाम दे दे A. So now you know कि where is point A. Point A, अगर कोई पूछता है where is point A, you can see this is point A. If someone asks where is point B, you can directly say this is point B. So point mein naam dena bahut important hai, and that you give by the capital letters. Alright, it can be any letter. For example, I'm giving it name P, capital P, or capital S, anything, whatever is required and the question. Okay, so you have to name it. For example, whenever we make circle, we use O, capital O. So it's basically depends on the question what it is saying. Okay. So now, after this, after understanding the point, you should know the definition of point, right? Ab point ki definition kya hoti hai? Let's discuss that.
दैट यू विल बी राइटिंग इन द नोटबुक. आई विल बी शोइंग यू कि आपको नोटबुक में आज क्या वर्क करना है. बट वॉट इज डेफिनेशन, पॉइंट क्या होता है? अ पॉइंट, पॉइंट क्या है? पॉइंट इज रिप्रेजेंटेड रिप्रेजेंटेड बाय अ डॉट. किससे रिप्रेजेंट होता है? बाय अ डॉट. इट इज यूजुअली, ये क्या होता है? इट इज यूजुअली नेम्ड विथ, जैसे मैंने बताया, नेम्ड विथ व्हाट? अ कैपिटल लेटर, कैपिटल लेटर. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दिस. सो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, एक पॉइंट से हम बहुत सारे लाइंस बना सकते हैं. इनफाइनाइट लाइंस कैन पास थ्रू अ पॉइंट. एक पॉइंट से बहुत सारे लाइन पास हो सकते हैं. नाउ एज आई हैव टोल्ड, ये क्या है? पॉइंट ए. सो दिस, अब इसको हम क्या पढ़ेंगे? दिस इज पॉइंट ए. सो दिस यू हैव टू राइट इन योर नोटबुक. हाउ टू राइट? आई एम शोइंग यू. वेट स्टूडेंट्स, नाउ यू कैन सी दिस. This is my page. You have to write in this way. But remember one thing. Whenever you are drawing this diagram of point A, line segment, line, then ray. This all you have to do today. Ray, intersecting lines, parallel line. So whatever will be the diagram part. ठीक है? I'm telling you. ये जो diagram part है. ठीक है? ये जो diagram part है. This one. Okay? I'm circling all diagrams. This one, this you need to do in the white page. ठीक है? Definition के सामने सामने लिखेंगे. ये कहाँ करना है? White page में. Science copy में आप लोग क्या करते हो? Diagram कहाँ बनाते हो? Diagram कहाँ बनाते हैं हम लोग? White page में. लिखने का काम कहाँ करते हैं? Ruler, rule वाले page में. Right? So all these things you need to do in the white page. ये कहाँ करोगे? आप जैसे सामने लिखा पॉइंट की डिफिनेशन रूलिंग पेज में, और उसके सामने उसका डायग्राम. ठीक है? सामने सामने डायग्राम, क्वेश्चन, डायग्राम, क्वेश्चन, डायग्राम, उसके डिफिनेशन. ठीक है? दिस इज योर टुडेज वर्क. सो लेट मी एक्सप्लेन एवरीथिंग. सो डिड यू अंडरस्टूड क्या करना है? हमारे कॉपी में दो पेज होते हैं ना, साइंस की कॉपीज में एक प्लेन होता है और एक क्या होता है? रूलिंग पेज. राइट नाउ आई एम नॉट हैविंग, लाइक आई एम शोइंग यू दिस. ठीक है? फॉर एग्जाम्पल दिस इज योर साइंस कॉपी. ठीक है? ध्यान से देखो. ठीक है? सो वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू राइट द डेफिनेशन हियर. यहाँ डेफिनेशन होगी और यहाँ पे आपका डायग्राम होगा. क्लियर? डेफिनेशन, डायग्राम, उसके सामने सामने. लाइक यहाँ पे पॉइंट बनाया, यहाँ पे पॉइंट की डेफिनेशन. यहाँ पे लाइन बनाया, लाइन की डेफिनेशन. लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया, लाइन सेगमेंट की डेफिनेशन. इंटरसेक्टिंग लाइन बनाया, इंटरसेक्टिंग लाइन की डेफिनेशन. सामने सामने करना. ओके? बट इफ यू हैव नॉट मेड द साइंस नोटबुक, देन यू कैन डू इन दिस. बट अगर आगे चल के आपको सर्कल एंगल्स बनाने में प्रॉब्लम आएगी, सो इट्स बेटर मेक अ थिन साइंस कॉपी. फॉर दैट यू नीड फॉर ज्योमेट्री. ठीक है? पतली बनाना है, कोई ज़रूरत नहीं है कि बहुत मोटी बनाए आप. ओके? सो डू दैट. ऑल राइट. सो नाउ लेट्स स्टार्ट. सो नाउ आवर नेक्स्ट हेडिंग, आवर नेक्स्ट हेडिंग इज लाइन सेगमेंट. नाउ वॉट इज लाइन सेगमेंट? I think everybody know because you have studied this from class 3, right? So, now what is the definition? Let me read it out. A straight line that has a two end point and cannot be extended from both sides is called line segment. Kise line segment bolte hain? Jo extend nahi ho sakta. Theek hai? For example, ek ye dot hai, ek ye dot hai. Iska naam hai A, iska naam hai B. और ये हमने स्केल से लाइन ड्रॉ की. यही होता था ना, आप बनाते थे फाइव, मान लो 5 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर. सो दिस इज कॉल्ड लाइन सेगमेंट. अब हम इसको बढ़ा सकते थे? नो, इन लाइन सेगमेंट वी कैन नॉट एक्सटेंड, वी कांट एक्सटेंड. ठीक है? थोड़ा सा भी हम एक्सटेंड नहीं कर सकते, अदरवाइज इट विल बी रॉन्ग. सो ना, सो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है? इट हैज़ अ डेफिनेट लेंथ. इसकी लेंथ फिक्स है. अगर 5 सेंटीमीटर बोल रहा है तो 5 सेंटीमीटर ही होगा. इट इज नेम बाई द एंड पॉइंट्स, ये जो पॉइंट्स है. ठीक है? ओनली वन लाइन कैन पास थ्रू टू गिवन पॉइंट. अब अगर दो पॉइंट दिए, हम इसमें सिर्फ एक लाइन ही बना सकते. क्या हम ऐसे बना सकते हैं? इस पॉइंट से ऐसे बना सकते हैं? नो, इट्स रॉन्ग. एक, ठीक है, दो डॉट पे हम एक ही लाइन बना सकते हैं. अब इसका सिंबल क्या होता है? दिस इज द सिंबल. ठीक है? सो दीज ऑल थिंग्स यू आर गोइंग टू राइट इन योर नोटबुक. नाउ सी द डायग्राम. दिस इज
line segment which you have to draw in your notebook. This is what? Line segment. ये क्या है? Line segment. Clear? Now see here. अब ये क्या है? ये जो last में जो dots होते हैं, they are what? They are end points. They are end point. और इस end points को हम नाम क्या देते हैं? Capital A B, capital C D, कोई भी नाम हो सकता है, but it will be capital letter. ठीक है? So for line segment, what is required? Two end points. और फिर हम draw करते हैं line. ठीक है? अब line segment में क्या होता है? दो point पे एक ही line draw हो सकती है. ठीक है? But if we talk about point, अब पॉइंट से आप कितने, एक अगर सिंगल पॉइंट है, सिंगल पॉइंट में आप कितने भी लाइन बना सकते हो. इसी मैं कितने सारे बना रही हूँ, अगर एक डॉट है. ठीक है? बट अगर हमने ए और सी को ज्वाइन करना है तो बस हम ए सी ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें और हम नहीं बना सकते, राइट? बट अगर हम बी की बात करें, अकेले है तो उसमें हम जितने चाहें उतने इनडिफिनेट बना सकते हैं सिंगल पॉइंट में. ठीक है? So this is the difference. दो पॉइंट में हम एक बनाएंगे और सिंगल पॉइंट में हम जितने चाहें उतने बना सकते हैं, right? So you can see this. समझ में आया? Okay. Now after this we have line. Okay. Line हो गया, line segment हो गया. ठीक है? Point हो गया. Now it's time for line. Line क्या होती है? Line is almost like line segment, but it can be extended from both sides. ठीक है? So let's read out the definition first. A line is a straight path. Let me write it out for you all, then I will erase. A line is a straight path. रास्ता होता है. Straight path means रास्ता. Straight path that is endless. Endless means जो कभी खत्म ना हो. In both direction, एक तरफ से नहीं, in both directions. अब इसकी अगर हम डायग्राम की बात करें तो हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, राइट? ये बना लाइन. यहाँ पे हम चाहें तो ऐसे नेम दे सकते हैं, बट हम इसको चाहें तो जितना चाहें उतना हम इसको दोनों साइड से बढ़ा सकते हैं. ओके? इट हैज नो डेफिनेट लेंथ. द सिंबल इज, एज आई हैव टोल्ड, दिस इज द सिंबल. एंड अ लाइन इज नॉर्मल by two points on it. हम दो नाम दे देते हैं, like A, B, P, Q, कुछ भी. ठीक है? So now, see what is line? This is a line. अब ये कितना भी चाहे तो इसमें end point नहीं होते, हम जितना चाहे उतना इसको extend कर सकते हैं. ठीक है? Like यहाँ से हमने और बढ़ा दिया, यहाँ से और बढ़ा दिया, straight line में वो बढ़ता जाएगा. See, you can see this arrow? It can be extended in both direction. Now, the difference between line and line segment is that it can be extended. ये क्या हो सकता है? Extend हो सकता है. ठीक है? This is, it can be extended. It cannot be extended. Cannot be extended. ये extend नहीं कर सकता. So, as you can see, कि there is difference between line and line segment. Line segment can be extended. Okay, it can be extended where both side, dono taraf se. But line segment cannot be extended from any side, kisi bhi side se wo extend nahi kar sakta. So this is the difference between line and line segment. I hope it is clear to you. And this is the symbol also, jo hum symbol use karte hain for line segment, this is the symbol, and for line this is symbol. All right. हम ऐसे सिंबल को रिप्रेजेंट करते हैं लाइन के लिए. एंड दिस इज लाइन सेगमेंट. क्लियर? नेक्स्ट वी हैव रे. व्हाट इज रे? यू हैव सीन सन. ठीक है? सन में क्या होती है? रेज होती हैं जिससे हमें उनकी रोशनी पूरी दिखती है, राइट? प्रॉपर हमारे तक आते हैं रेज. सो दैट इज रे. नाउ व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ रे? डेफिनेशन क्या है? रे is a part of line. Line का क्या है? Part है. A ray begins
एट अ पॉइंट, एक पॉइंट से बन शुरू होता है, दैट मीन्स इसका स्टार्टिंग पॉइंट फिक्स्ड है. ठीक है, इसका स्टार्टिंग पॉइंट फिक्स है. आई एम शोइंग यू दिस इज स्टार्टिंग पॉइंट, इट इज फिक्स्ड एंड इट कैन बी एक्सटेंडेड फ्रॉम द नेक्स्ट पॉइंट. ठीक है, एंड गोज ऑन, एंड गोज ऑन एंडलेसली. एंडलेसली मीन्स कभी खत्म नहीं होना. एंडलेसली इन द अदर डायरेक्शन, दूसरे साइड, इन द अदर डायरेक्शन. एक साइड से तो पॉइंट लगा है, वी कांट एक्सटेंड, हम इधर एक्सटेंड नहीं कर सकते, बट स्टार्टिंग पॉइंट फिक्स है. दूसरे साइड से हम जिसको जितना चाहे उतना एक्सटेंड कर सकते हैं. ठीक है, सो दिस इज द डेफिनेशन विच यू हैव टू राइट डाउन इन योर नोटबुक. नाउ यू कैन सी द डायग्राम, दिस इज रे. हमने पहले बनाया था, ठीक है, ए बी बनाया था. सी, वी हैव ड्रॉन ए बी, यहाँ से यहाँ तक बनाया था, बट मेरा मन क्या, मैंने और एक्सटेंड किया. अब हम चाहें तो उसको और एक्सटेंड कर सकते हैं, और एक्सटेंड कर सकते हैं, जितना चाहें हम उसको एक्सटेंड कर सकते हैं रे को, बट स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, फिक्स्ड. स्टार्टिंग पॉइंट इज फिक्स्ड, इट इज फिक्स्ड. स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा रे का फिक्स होता है, बट सेकेंड, दूसरा पॉइंट जो है वहाँ पे हम एंडलेसली उसको बढ़ा सकते हैं. ठीक है, एंड गोज ऑन एंडलेसली. नाउ यू कैन सी हियर, नाउ द सिंबल ऑफ रे, रे का सिंबल क्या है, दिस इज द सिंबल ऑफ रे. वी राइट, जैसे पी क्यू लिखा ना, वी राइट लाइक दिस. यहाँ पे पी है, डॉट है, दैट मीन्स हमने इतना बनाया था, फिर हमने और एक्सटेंड किया, हम चाहें तो उसको भी और एक्सटेंड कर सकते हैं. एंड आर, स्मॉल आर इज कॉल्ड रे. और अगर हमें बनाना है पी क्यू, बोल बताना है कि ये रे है, तो वी राइट लाइक दिस, पी क्यू दिस. नाउ इफ वी टॉक अबाउट लाइन और लाइन सेगमेंट, तो हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, लाइक ए बी और ये ऐसे डॉट. ठीक है, दोनों साइड डॉट. नाउ इफ वी रिप्रेजेंट लाइन, तो हम लाइन को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, यू कैन सी हियर ए बी. नाम हम इसमें भी देंगे, बट ये ऊपर रहेगा, एंड लाइन सेगमेंट में भी, बट सिंपल विल बी दिस. सो वैसे ही रे में भी सिंबल होता है, यू कैन सी दिस, पी क्यू लिखा, या अगर ए बी है तो ए बी दिस, लाइक यहाँ पे ए और बी है ना, सो ए बी एंड ऊपर एरो बनाएंगे, ये इसका डायग्राम है. एक टाइप से डॉट रहेगा बिकॉज इट्स अ स्टार्टिंग पॉइंट. सो नाउ यू नो वॉट इज लाइन, वॉट इज रे, वॉट इज लाइन सेगमेंट. यू कैन सी हियर, ये तीनों डायग्राम आपको क्लियरली दिख रहे हैं, तीनों में डिफरेंस दिख रहा है, राइट. लाइन सेगमेंट में क्या है, दोनों साइड डॉट है, हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं लाइक दिस. रे में क्या है, दिस इज ए एंड यहाँ कहीं बी है, और हम इसको दूसरे साइड से एक्सटेंड कर सकते हैं. नाउ लाइन में दिस इज ए बी, हमने मान लो ये लिखा, अब हम इसको दोनों साइड से एक्सटेंड कर सकते हैं. इट कैन बी एक्सटेंडेड फ्रॉम बोथ साइड, इट कैन बी एक्सटेंडेड फ्रॉम वन साइड, और ये नहीं हो सकता एक्सटेंड. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन ऑल दी थ्री. ठीक है, एंड वॉट इज पॉइंट, यू ऑल नो दिस इज पॉइंट, पॉइंट ए. सो दिस मच वी हैव स्टडीड, नाउ लेट्स कंटिन्यू एंड अंडरस्टैंड. इतना ऑलमोस्ट आपको पता था, क्लास थ्री फोर से आप पढ़ते आ रहे हो, वॉट इज पॉइंट, लाइन सेगमेंट क्लास थ्री में पढ़ा है, फिर रे और लाइन ये आपने फोर में भी पढ़ा है. सो वी आर जस्ट रिवाइजिंग. Now it's time to understand what is intersecting line. This is new to you, understand properly. Intersecting line. Intersecting means intersect. Cut raha hai kahin. See, you can see here. I'm showing you diagram first so that aap clear raho. Definition I will tell you afterwards. Now, jab hum koi bhi do line, theek hai? Do line kahin se bhi cut rahi hai, theek hai? Like this, theek hai? This, kahin bhi, koi bhi do line. लाइन याद रखना है, लाइन मीन्स जो बढ़ सकती है किधर भी, ठीक है. जब भी दो लाइन कहीं भी कट रही है, कहीं भी टच कर रही है, दिस कॉल्ड इज कॉल्ड, दिस पॉइंट इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. उसको क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. क्या बोलते हैं, यू कैन सी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, दैट मीन्स कि वहाँ पे कट रहा है, तो जो वहाँ पे कट रहा है दैट इज कॉल्ड इंटरसेक्टिंग. इंटरसेक्टिंग लाइन का मतलब होता है जो लाइन एक दूसरे से कट हो, टच हो, ठीक है. यू कैन सी लाइन, मान लो मैंने बनाया ए बी लाइन,
एंड एक बनाया मैंने पी क्यू लाइन. अब ये कट रहा है, तो यहाँ कट रहा है, दैट इज ओ. ये क्या है? पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. उसी जगह पे कट रहा है. फॉर एग्जाम्पल आई एम राइटिंग हियर आर एस पी क्यू, ये नाम है और ये पॉइंट ओ पे दोनों ही मीट हो रहे हैं, कट रहे हैं. यू कैन सी दिस, दिख रहा है ना. नाउ फॉर एग्जाम्पल आई एम अगेन राइटिंग, दिस इज ए एंड बी. ए बी हमने एक लाइन बनाई, देन सी डी एक लाइन बनाई एंड दे आर मीटिंग एट पॉइंट पी. कहाँ पे मीट कर रहे हैं? पॉइंट पी पे, क्योंकि ये देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे कट के यहाँ पे पॉइंट बन रहा है. सो दिस इज कॉल्ड इंटरसेक्टिंग लाइन. जो दो लाइन कट रही हो और बीच में कहीं पे वो मिल रही हैं, दैट इज इंटरसेक्टिंग लाइन्स. नाउ आई एम टेलिंग यू द डेफिनेशन ऑफ दिस. व्हाट इज द डेफिनेशन? लाइन्स विच क्रॉस ईच अदर एट अ पॉइंट. एक पॉइंट पे जब कोई दो लाइन मीट करती है, इंटरसेक्ट करती है, दैट इज कॉल्ड इंटरसेक्टिंग लाइन्स. यू कैन सी हियर लाइन्स विच आर विच क्रॉस. क्रॉस मीन्स एक दूसरे से कट होना. क्रॉस ईच अदर एट अ पॉइंट, कहीं भी एक जगह. इट कैन बी एट द कॉर्नर, इट कैन बी इन द मिडल, एनीवेयर पॉइंट आर कॉल्ड इंटरसेक्टिंग लाइन. इसे क्या बोलते हैं? इंटरसेक्टिंग, वेट आई एम राइटिंग अगेन, इंटरसेक्टिंग लाइन्स. इन्हें क्या बोलते हैं? इंटरसेक्टिंग लाइन्स. ओके, सो नाउ आफ्टर दिस अ पॉइंट एट विच दे क्रॉस इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, एज आई हैव टोल्ड यू, राइट. सो लेट मी ड्रॉ इट अगेन. सो सी, इफ दिस इज डायग्राम, तो जहां पे ये कट रहा है, दैट इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. क्लियर? नाउ यू कैन सी द डायग्राम. ये क्या है? पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट सम एग्जाम्पल्स ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन्स. क्या एग्जाम्पल्स हैं? द स्टेयरकेस. अब ये स्टेयरकेस आप सोचोगे कि कैसे मैम बोल रही हैं स्टेयरकेस. आई एम टेलिंग यू. नाउ देखो, अब ये जो स्टेयर्स है, ये एक लाइन आ रही थी, ठीक है, और ये उसमें दूसरी सीढ़ी की लाइन आ गई, फिर उसी में एक और लाइन आ गई. सो ये क्या हो रहे है? एक दूसरे से कट रहे हैं, टच हो रहे हैं, है ना. सो यहाँ पे देखो, ये आ रही है सीढ़ी, सीढ़ी से यहाँ पे मुड़ रहा है. सो ये कहीं ना कहीं टच हो रहे, ये क्या हो रहे? कट हो रहे हैं, कहीं ना कहीं पे कट हो रहे. सो दिस इज कॉल्ड द एग्जाम्पल ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन. सो क्या एग्जाम्पल है? आई एम राइटिंग हियर. फर्स्ट एग्जाम्पल क्या मिला हमें? स्टेयर्स. क्या एग्जाम्पल मिला? स्टेयर्स. ओके, सेकेंड एग्जाम्पल, दिस रेलवे ट्रैक. बट सी, यहाँ पे दो रेलवे ट्रैक्स है. सिंगल रेलवे ट्रैक कभी भी इंटरसेक्टिंग लाइन्स का आंसर नहीं होगा. क्या है ये? टू रेलवे ट्रैक. वाई आई एम राइटिंग हियर टू, इस चीज का बाद में बताऊंगी, अभी जब हम पैरेलल लाइंस पढ़ेंगे, ठीक है. सो टू रेलवे ट्रैक्स क्यों? क्योंकि ये देखो, ये एक रेलवे लाइन का जा रहा है, ठीक है, एंड दूसरा यहाँ से आ रहा है. दो रेलवे लाइन ट्रैक एक दूसरे से कट हो रही है. ये जो पॉइंट है, दिस इज वॉट? पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. यू कैन सी ये चारों क्या है? पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. यहाँ पे भी आप ये देख सकते हो, यू कैन सी दिस. ये सब क्या है? ये सब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शंस हैं. जहाँ पे ये मीट कर रहे हैं, दे आर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. स्टेयर केस हो गए, स्टेयर्स या स्टेयर केस हम कह सकते हैं, ठीक है. टू रेलवे ट्रैक्स, ओके. नाउ सी दिस, ये क्या है? पोल, खंबे होते हैं ना, उसमें खूब वायर्स लगे होते हैं. सी अब ये क्या है? यहाँ से ये कट हो रहा है. यू कैन सी यहाँ, ये यहाँ से कट हो रहा है. सो दीज आर कॉल्ड दी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. जो एक दूसरे में कट हो रहे हैं, दे आर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. गॉट इट? ये क्या है? पोल. किस चीज का? इलेक्ट्रिक पोल्स, राइट. सो दीज आर सम एग्जाम्पल ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन्स. इंटरसेक्टिंग मीन्स जो एक दूसरे से कट रहे हो, ठीक है. या ये कह सकते हैं विच आर गेटिंग मीटेड, जो कहीं पे मीट कर रहे हो. लाइक एक लाइन हमने ड्रॉ की, दूसरी यहाँ की, तो ये इससे मीट किया, टच किया. वेन एवर इट इज टचिंग, सो दे आर कॉल्ड. नाउ यू कैन सी सम एग्जाम्पल्स ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन्स. ये किसके एग्जाम्पल है? इंटर
सेक्टिंग लाइन्स. इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट दी एग्जाम्पल्स बाई योर ओन और ढूंढ ढूंढ के आप लिख सकते हो. ओके नेक्स्ट वॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट इज पैरेलल लाइन्स. ठीक है पैरेलल लाइन्स. पैरेलल लाइन्स क्या होते हैं? पैरेलल लाइन्स ये हैं विच नेवर मीट, जो कभी मीट नहीं कर सकते. हम अगर इसको कितना भी, वेट लेट मी चूज वाइट कलर, हम इसको जितना भी बढ़ाते जाएंगे बढ़ता जाएगा इधर भी बढ़ता जाएगा बट दे विल नेवर मीट, क्योंकि ये सीधी लाइन में बढ़ता जा रहा है और ये दोनों कभी क्रॉस नहीं कर सकते. पैरेलल लाइंस कभी इंटरसेक्ट नहीं करते. ठीक है दे नेवर इंटरसेक्ट. गॉट इट? सो नाउ व्हाट इज द डेफिनेशन? लेट मी डिस्कस फर्स्ट द डेफिनेशन. ये एग्जांपल तो मैंने दिखा दिया. डेफिनेशन है द लाइंस इन अ प्लेन दैट नेवर, जो कभी नहीं, दे नेवर मीट, जो कभी मीट नहीं करते, आर ऑलवेज एट एन इक्वल डिस्टेंस. हमेशा उनकी डिस्टेंस इक्वल रहेगी, कभी कम ज़्यादा नहीं हो सकती. एट एन इक्वल डिस्टेंस फ्रॉम ईच अदर, एक दूसरे से, फ्रॉम ईच अदर आर कॉल्ड पैरेलल लाइंस. ये होते हैं पैरेलल लाइंस. सो नाउ यू कैन सी द डायग्राम. ये कितना भी चाहो इसको एक्सटेंड करते चलो, फ्रॉम हियर, बट ये कभी भी ऐसा नहीं होगा, ये ऐसे कभी नहीं हो सकते. गॉट इट? ये हमेशा क्या होंगे, ये सीधी लाइन में ही एक इक्वल डिस्टेंस पे बढ़ते जाएंगे बट दे विल नेवर मीट. यू कैन सी द एग्जाम्पल्स. नाउ इट कैन बी इन एनी वेज, लाइक कभी ये सीधे हो सकते हैं, कभी टेढ़े हो सकते हैं, टिल्टेड हो सकते हैं. यू कैन सी ये क्या है, यहाँ पे देखो हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल एंड स्लैंटिंग, हर तरीके से आपको पैरेलल लाइंस बनी हुई दिख रही है ना, थ्री फॉर्म्स में. दिस. ये क्या है, दिस इज स्मॉलर, ये छोटी है, बट एक्सटेंड होके वो उसी सीधी लाइन में जाएगा. सो इट कैन बी इन एनी फॉर्म. यू कैन सी नाउ सम एग्जाम्पल्स ऑफ पैरेलल लाइंस. व्हाट आर दे? सबसे पहला यू कैन सी दिस पियानो. अब ये देखो आपका ये जो है, ठीक है, दिस कैन बी एक्सटेंडेड हियर, बट दे विल नेवर मीट. दे वो कभी भी मीट नहीं करेंगे, वो इक्वल डिस्टेंस पे हमेशा इक्वली बढ़ते रहेंगे. ठीक है, सो फर्स्ट एग्जांपल. सेकंड एग्जांपल आपका है रेलवे ट्रैक. ये हो गया पियानो. दिस इज व्हाट रेलवे ट्रैक. व्हाई आई हैव रिटन वहाँ पे दो रेलवे ट्रैक क्यों किया था, क्योंकि जब दो कहीं से आ रही हैं, जुड़ रही हैं, तो वहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा था. बट अगर सिंगल रेलवे ट्रैक की बात करें, वो कभी नहीं जुड़ेगा, ये सीधी लाइन में जाता जाएगा. राइट? आपने देखा है ना, रेलवे ट्रैक हमेशा ऐसे सीधे सीधे जाता रहता है. ओके नेक्स्ट यू कैन सी द ब्रिज. ब्रिज भी कभी मीट नहीं करेगी, वो सीधा ब्रिज ऐसे चलता जाएगा. ठीक है, दे नेवर मीट. क्लियर? सो दीज आर सम एग्जाम्पल्स. नाउ यू कैन सी द डिफरेंस बिटवीन इंटरसेक्टिंग लाइन्स एंड पैरेलल लाइन्स. इंटरसेक्टिंग लाइन्स वो होती हैं विच मीट एट अ पॉइंट लाइक कॉल्ड ओ, एंड दिस पॉइंट इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. इंटरसेक्शन, ठीक है, इसको बोलते हैं, लाइक यहाँ पे नाम दे देते हैं, ए बी पी क्यू कुछ भी दे दिया. सो दिस इज इंटरसेक्शन. नाउ व्हाट इज दिस? ये क्या है, ये हमेशा एक्सटेंड होते रहेंगे, एंड दिस कैन बी ऑल्सो एक्सटेंडेड, क्योंकि ये क्या है, लाइन्स है, लाइन सेगमेंट नहीं है. क्लियर? लाइन सेगमेंट एक्सटेंड नहीं होता, बट लाइन होता है. सो इंटरसेक्टिंग लाइन को अगर आप एक्सटेंड करोगे तो वो कहीं ना कहीं मीट ज़रूर करते हैं, बट पैरेलल लाइन्स नेवर मीट. दे नेवर मीट, चाहे हम कितना भी एक्सटेंड कर दें. क्लियर? सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, एंड यू हैव टू कम्प्लीट इट इन योर नोटबुक. ये आपको कंप्लीट करना है कहाँ, अपने नोटबुक में. आई होप दैट इट इज क्लियर टू यू, व्हाट इज पॉइंट, व्हाट इज लाइन सेगमेंट, व्हाट इज रे, इंटरसेक्टिंग लाइन एंड पैरेलल लाइंस. किसी भी चीज में कंफ्यूज होने की नीड नहीं है. इफ यू
get confused, please watch the video once again and write down the definition in a good handwriting. Clear? Heading will be with the black pen. जब भी आप heading लिख रहे हो, जैसे point, point black pen से लिखो, उसकी definition blue pen से, ठीक है? And diagram सबसे important, diagrams you have to make with pencil. For geometry, use pencil for drawing anything. जैसे science में आप draw करते हो pencil से, वैसे ही geometry में सिर्फ pencil use होगा draw करने के लिए. Clear? इन माई नोटबुक मैंने बना के रखा है पेन से, बट इट डजंट मीन कि आप बनाओगे. मैंने क्यों बनाया, ताकि आपको पीडीएफ क्लियरली विजिबल हो. अगर मैं पेंसिल से बनाती, आपको क्लियर विजिबल नहीं होता, राइट? सो दैट इज व्हाई आई हैव मेड विद पेन, बट यू डोंट हैव टू मेक इट विद पेन. डू इट नीटली, बहुत सुंदर से रखना एंड रीड द डेफिनेशंस, क्योंकि ये एनुअल एग्जाम्स में आपके आएंगे. इट कैन कम इन एमसीक्यू पैटर्न, फिल इन द ब्लैंक्स फॉर्म में. सो जस्ट कंप्लीट ऑल द वर्क. सो बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे स्टूडेंट्स.